जिस माना पे आज मैं लेके आया हूँ बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट। तो आइए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों मैंने दो प्रोडक्ट्स मंगाए हैं। एक मैंने मंगाया रिचार्जेबल सेल्स। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सोनी के सेल्स हैं। साइकिल एनर्जी इनकी वोल्टेज है 2500 mAh के हैं। प्री चार्ज टाइप हैं। आई थिंक जब मैं खोलूँगा तो ऑलरेडी चार्ज होंगे। 1000 रुपये की मैंने ली हैं। आप देख सकते हैं अमेज़ोन से मैंने मंगाए हैं। इनके साथ ही मैंने इनको चार्ज करने के लिए एक डिवाइस मंगाया है। तो आप देख सकते हैं कि एनवी का चार्जर है। ये डिजिटल चार्जर है। इसमें आपको दिखा सकते हैं आपकी बैटरी कितनी चार्ज है, कितनी देर बची है। इनमें अलग अलग कलर्स आते हैं लाइटिंग के हिसाब से। इसी कंपनी के ही सेल्स आते हैं पर उनकी रेटिंग बहुत अच्छी नहीं थी। उनका मतलब आई थिंक क्वालिटी शायद ज़्यादा बेटर नहीं होगी। और सोनी तो सारी दुनिया जानती है बेस्ट कंपनीज में आती है इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर। तो मैंने सोनी के सेल मंगाए और इस कंपनी का मैंने चार्जर मंगाया। दोनों कंपेटेबल है। आप किसी भी कंपनी के सेल ले सकते हैं चार्ज करने के लिए। तो आइए इसको भी खोल के देखते हैं। के साथ में है एक पावर केबल। साथ में कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं। आप कितने mAh के सेल लगा सकते हैं, कौन कौन से सेल लगा सकते हैं, कितनी देर आपके चार्ज होंगे, कितनी देर आपके यूज़ करते हैं। आप इसको पढ़ सकते हैं आप चाहें तो। एक और इंस्ट्रक्शन मैनुअल। तो ये है मेन डिवाइस। इसमें खास चीज़ है कि आप साइड में आप इसको कनेक्ट करें और आप प्लग में लगा सकते हैं। आप पूरा अगर आप प्लग में अगर ये वैसी इसमें होल्डर होता है आप तो आप जगह बहुत घेरता है। तो बहुत लोग हैं आपका पूरा प्लग कवर हो जाता है। साइड में एक दो स्विच भी कवर हो जाते हैं। तो इसमें खासियत है कि मैंने स्पेशली इसे मंगाया क्योंकि मुझे अलग से प्लग लगा दूँ और ये बस टेबल पर रख दिया और यूज़ कर लिए। तो ये सेल भी खोलते हैं। 4 सेल मैंने इसलिए मंगाए हैं क्योंकि 4 सेल ही बढ़िया होते हैं। अगर आप 2 सेल यूज़ कर रहे हैं तो आप उनको 2 आपके बैकअप ऑलरेडी चलेंगे। तो आपको जब आपके पुराने सेल ख़त्म हो जाएंगे तो आपको दोबारा सेल ढूंढने नहीं पड़ेंगे और उनको चार्ज करने के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा। तो ये इनको लगा के देखते हैं। सब एक ही साइड में लगेंगे। एकदम परफेक्ट आ गए। तो मैं इसको पावर में ला के देखता हूँ। एक सेकेंड। जैसे कि देख सकते हैं कि मैंने ऑन करा। इसमें चार्जिंग का लोगो दिखा रहा है। चार्जिंग लो दिखा रहा है वरना इसकी चार्जिंग की रेटिंग अप होती है। इसमें सेल का अलग अलग सेल के अलग अलग दिखाएगा। आप कौन कौन सेल निकाल रहे हैं, कौन कौन से देखिए ये सेल निकाला इसका आ रहा है, इस सेल के अलग आ रहे हैं। चारों के अलग अलग आएंगे। तो ये देखते हैं इनमें ऑलरेडी पावर है कि नहीं सेल्स के अंदर। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं ड्यूरा सेल यूज़ कर रहा हूँ। सबसे बड़े सेल तो यही होते हैं पर ये महंगे आते हैं और मेरे हर हफ्ते में आई थिंक यूज़ हो जाते हैं। तो मुझे बार बार सेल ना खरीदना पड़े इसलिए मैंने एक ही बार खर्चा करा है। ऑलरेडी इनके अंदर पावर है। तो आपको ऑलरेडी प्री चार्ज करके देते हैं। आप थोड़ा टाइम यूज़ कर सकते हैं फिर आपको दोबारा चार्जिंग में लगाने पड़ेंगे। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए। थैंक यू।